इस टाइप का फ़ैन में जो छोटा सा चीज़ आपको ध्यान में रखना है वही हम लोग इस वीडियो में बताएंगे। फैन चलने के टाइम जो टक टक करके साउंड आ रहा है पहले और लास्ट में आ रहा था, अभी ओपन करके आप देखिए ब्लेड कैप यहाँ पर पूरी तरह लूज है, तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर पूरी तरह लूज है। तो इसी वजह से आपके जो ब्लेड है थोड़ी देर चलने के बाद यहाँ पर क्या होगा, ब्लेड कैप घिस जाएगा और यहाँ पर जो ब्लेड है, ब्लेड सामने की तरफ जो जाली है जाली में लग कर ख़राब हो जाएगा। तो इस वजह से आपको चेक कर लेना है, ऐसे कोई साउंड वगैरह आ रहा है तो आप तुरंत ओपन करके अच्छी तरह से टाइट दे दीजिए